हेलो दोस्तों, मैंने ये मीशो से कुछ क्लिप्स ऑर्डर किए थे। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कलर तो वैसे बहुत अच्छा आया है और देखने में भी काफी सुंदर है। मेरी नींदे उड़ी है यू जब कैन से बाई तू इट। आ गई जीवन क्वालिटी भी में, बहुत अच्छी है, रोशन मैं इसे कर डेली दे यूज तू करती हूँ और मुझको फिलहाल एक महीने से आज। यूज कर रही उसकी हूँ और आंखों में क्वालिटी पहला सही है उसका, काजल आप बातों ले से सकते हैं। करती घायल, सांसों सब्सक्राइब फॉर में मोर उसका वीडियोस। ही है नाम। बाय मेरी बाय।